Hey everyone, this is Neha and welcome to the Bird Out of Nest. आप इस वीडियो में साइकोलॉजी से रिलेटेड अमेजिंग फैक्ट्स को जानोगे. So without wasting any time, let's get started. Hashtag first. 70% of female use silence to express their pain according to study survey. 70% फीमेल साइलेंस का यूज़ करती हैं अपने पेन को एक्सप्रेस करने के लिए. सेकेंड थिंग, फीमेल सफ़र मोर एंड लॉन्ग ड्यूरेशन पेन एज कम्पेयर टू मैन, बट फीमेल्स के पास पेन को टॉलरेट करने की मोर कैपेबिलिटी होती है. दैट्स वाई फीमेल आर स्ट्रांग. हैशटैग सेकेंड, क्या है कि एक तरह का फोबिया होता है, स्कूल जाने का फोबिया, स्कूल से डर लगना. दैट इज कॉल्ड स्कोलोनोफोबिया और डिडास्कलाइनोफोबिया. लगभग 2 से 5% स्कूल गोइंग चिल्ड्रन इससे इन्फ्लेक्टेड होते हैं. डिडास्कलाइनोफोबिया ग्रीक वर्ड डिडास्को से निकला है, जिसका मतलब है पढ़ाई. ये फियर 4 से 6 साल के बच्चों में कॉमन होता है. हैशटैग 3, इफ़ यू वांट टू गेट मोर हैप्पीनेस तो आप खुद से ज़्यादा दूसरों पर मनी स्पेंड करें. स्टडीज़ बताती हैं जो लोग खुद से ज़्यादा दूसरों पर मनी स्पेंड करते हैं वो ज़्यादा खुशी और सेटिस्फेक्शन फील कर पाते हैं. शायद ये आपने पर्सनली भी फील किया होगा. हैशटैग 4, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एस्टिमेट किया है कि 2030 तक डिप्रेशन सेकंड हाईएस्ट मेडिकल कॉज होगा डिसेबिलिटी का. ग्लोबली 300 मिलियन लोग करंटली डिप्रेशन से सफ़र कर रहे हैं. इसमें हर एज का पर्सन इंक्लूड है. हैशटैग 5, आर यू अफ्रेड ऑफ गेटिंग मैरिड? अगर हाँ तो आप गैमोफोबिया से सफ़र कर रही हैं. गैमोफोबिया में पर्सन को फियर होता है शादी करने से या रिलेशनशिप में आने से. आई थिंक माई डियर फ्रेंड इज सफरिंग फ्रॉम इट. आर यू माई बेस्टिंग? हैशटैग 6, सुनो, एक प्रकार का पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है. दैट इज़ डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर. जिस व्यक्ति को डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है वो हमेशा हेल्पलेस फील करता है और खुद का ध्यान रखने में भी इनकैपेबल होता है. बस दूसरों की मदद से डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से सफ़र करने वाले व्यक्ति को अभी सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ रिलायंस सिखाया जा सकता है. हैशटैग 7, ज़्यादातर इंट्रोवर्ट्स फ़ोन कॉल्स को डिसलाइक करते हैं एज दे लीड टू अननेसेसरी कन्वर्सेशन. मोस्ट इंट्रोवर्ट्स टेक्स्ट को प्रेफर करते हैं बिकॉज इंट्रोवर्ट्स राइटिंग में अच्छे होते हैं. हैशटैग 8, डू यू नो दैट द स्टडी ऑफ हैंड राइटिंग इज कॉल्ड ग्राफोलॉजी. हैंड राइटिंग से भी किसी इंसान के साइकोलॉजी के बारे में पता लगाया जा सकता है. साइकोलॉजी बताती है जिन लोगों की हैंड राइटिंग स्मॉल होती है वो जनरली शाय, पढ़ाकू और मेटिकुलस होते हैं. एट लास्ट देयर इज़ अ यूजफुल टिप फॉर यू. मन में आ रहे विचारों को लिखना शुरू करें. हमारे मन में रोज हजारों विचार आते हैं. इनमें से कुछ बेहद काम के होते हैं लेकिन वे दिमाग में आते हैं और निकल जाते हैं. उपयोगी विचारों को लिखना शुरू करें, इन्हें अमल में लाना शुरू करें. आपकी खुशी का स्तर बढ़ जाएगा. थैंक यू सो मच.